ये देखिए इसमें पंचिंग मार दे रहा है, क्योंकि ये पुराना कोयल है, शेफ्ट चेंज नहीं किया जा सकता है, इसलिए हम इसको पंचिंग मार के चला दे रहे हैं, काफ़ी दिन तक चलेगा। हेलो एवरीवन, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। आज देख रहे हैं मेरे सामने एक सीलिंग फैन है। तो ये क्या हो रहा है कि ये चल रहा है तो बहुत आवाज़ कर रहा है, धीरे धीरे करके बहुत आवाज़ भी बढ़ जा रहा है। तो चलिए आपको एक बार चेक भी करवा दे रहे हैं किस तरह आवाज़ किया जा रहा है। ये देखिए, ये आपका इतना आवाज़ कर रहा है, फिर धीरे धीरे आधा एक घंटा के बाद फिर पूरा आवाज़ करने लग रहा है और कच कच करके आवाज़ भी कर रहा है। तो चलिए हम इसको ठीक करते हैं, किस तरह ठीक किया जाता है और क्या इसमें चेंज किया जाता है और कितना खर्च लगेगा वो भी आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसको कनेक्शन तो खोल लेते हैं। कनेक्शन तो खोल के उसके बाद फिर इसको बॉडी तो खोलते हैं। तो ये देखिए कैपेसिटर में भी ऑयल आपका बाहर आ गया, तो कैपेसिटर भी चेंज करने से आपका बेटर है कैपेसिटर भी चेंज कर देना। देखिए बॉडी आपका आराम से निकल गया, लेकिन ये भी बेरिंग आवाज़ कर रहा है। देखिए सेफ्ट तो आपका खियाया हुआ है, तो इसको सेफ्ट का भी काम करना है। नीचे का बेरिंग हल्का आवाज़ कर रहा है, तो इसको भी चेंज कर देंगे। तो सबसे पहले हम ये देखिए पेपर तो थोड़ा हार्ड हो गया, तो सबसे पहले हम इसको बार्निश दे देंगे। क्या कि बार्निश दे देने से आपका बेटर होगा, क्या कि ठोका ठोकी करने से आपका पेपर तो झड़ जाएगा, तो पेपर झड़ जाने से बॉडी हो जाएगा, तो फिर कोयल आपका फिर नया बनाना पड़ेगा। तो इससे बढ़िया आपको 2-3 घंटा के बाद इसको फिर से हम इसको चेंज करेंगे बेरिंग। 2-3 घंटा के बाद उसको फिर से हम ये करते हैं। ये भी इसको सूखने के लिए दे देते हैं। तो ये देखिए आपका पूरा सूख गया है 2 घंटा के बाद, ये देखिए। तो चलिए इसको हम अब इसका क्या किया उसको भी चेंज करेंगे। तो नीचे का डाला तो हम खोल लेते हैं हथौड़ी से। ये देखिए खुल गया, पेपर भी नहीं झड़ा, क्योंकि बार्निश दे दिए थे, तो बार्निश देने से ही बेटर है। ये देखिए हल्का हल्का कोट आपका घसका हुआ है, इसको भी हम बैठा दिए हैं। तो ये देखिए आपका एक कैपेसिटर और आपका 2 बेरिंग और एक वाशर दे देंगे हम। तो चलिए पहले ये आपका, तो सबसे पहले जो 6202 नंबर का बेरिंग ऊपर में बैठेगा, तो वहाँ पर घाट हो गया है, पूरा खिया गया है सेप्टो, तो वहाँ पर एक पंचिंग मार देंगे। ये फाइल के सहायता से इसको पंचिंग मार दे रहे हैं हम। अब बढ़िया से मारना है, कोयल आपका कोयल में ना लगे। तो देखिए हम मार दे रहे हैं इसको बढ़िया से। ये देखिए आपको किस तरह मारते हैं ये भी देख लीजिए। ये देखिए इसी तरह हमको चारों पट्टी पूरा इसको मार देना है, हल्का हल्का पंचिंग कर देंगे। तो ये आपका बेरिंग तो बढ़िया से बैठ जाएगा और काफ़ी दिन तक तो इसका सर्विस देगा आपका। नहीं तो फिर आपका कोयल शेप चेंज करने जाएंगे तो पेपर झड़ जाएगा और फिर कोयल आपका वाइंडिंग में ज़्यादा खर्चा हो जाएगा। चलिए पंचिंग मार दिए हैं, अब ये नीचे का बेरिंग खोल लेंगे। 6201 नंबर का बेरिंग लगता है, तो ये खोल दिए हम। अब चलिए इसका न्यू बेरिंग इसमें बैठा देंगे। और ये आपका डाला में जो लगा हुआ 2 नंबर का बेरिंग, इसको भी पुलर के सहायता से इसको निकाल ले रहे हैं। ये देखिए ये भी निकल गया है, इसको भी बेरिंग तो हम लगा देंगे। तो एक बार फिर से हम इसको पाइप के सहायता से बढ़िया से इसको ठोक लेंगे, बेरिंग तो इसको बैठा देंगे हम। इसको बढ़िया से इसको टाइट कर देंगे एकदम।
तो चलिए ये आपका टाइट हो गया है। चारों पट्टी बढ़िया से टाइट करना है, क्या कि इसका लोडर तो है, चारों पट्टी बैठ जाना चाहिए। तो ये चलिए हो गया फिटिंग। अब ये आपका हैंगर नट तो है, ये लगा दे रहे हैं हम। हैंगर नट को बढ़िया से टाइट करना है, वो भी रेंज की सहायता से, क्या कि यही आपका मेन है। जहाँ ये फोल्ड हुआ, यहाँ जहाँ टूटा नट तो ये पूरा फैन तो आपको गिर जाएगा। तो इसको बहुत बढ़िया से टाइट करना है। उसके बाद फिर इसको कनेक्शन करके फिर से चेक कर लेंगे कि इसका आवाज़ कर रहा है कि नहीं। चलिए पहले इसको बॉडी चेक कर ले रहे हैं। तो ये देखिए बॉडी नहीं है, और देखिए आपका ठीक घूर रहा है। चलिए इसका कनेक्शन करके एक बार फिर से चालू करके इसका आवाज़ तो चेक कर लेंगे। और ये आपका खर्चा आपका लगभग 2 बैरिंग और एक कैपेसिटर। एक बैरिंग का आपका दाम पड़ेगा 35 से 40 रुपया, मतलब 40 रुपये मान के चलिए, 80 रुपया, और 25 रुपया आपका कैपेसिटर, मतलब 105, मतलब 105 या 110 रुपये में आपका काम बन जाएगा। 110 रुपये खर्चा होगा, ये आपका फेंटो कंप्लीट हो जाएगा। टोटल आपका 110 में आपका ये फेंटो आपका कंप्लीट हो गया। 2 बैरिंग, एक कैपेसिटर चेंज हो गया है। तो चलिए एक बार चेक कर ले रहे हैं हम इसको। ये देखिए आपका चालू हो गया। देखिए आवाज़ भी आपका नहीं कर रहा, बहुत ही बढ़िया चल रहा है, इसका आवाज़ भी नहीं कर रहा। और जो आपका सेफ्ट किया हुआ होता है उसका पंचिंग की वजह से दिक्कत था, तो वो पंचिंग कर दिया, बहुत दिन तक चलेगा। चलिए वीडियो आपको बढ़िया लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जय हिंद एंड वंदे मातरम।